अस्सलाम वालेकुम। टेक्नोमैक्स से अरसलान बात कर रहा था। आज हम अपने केबल पैच पैनल की रिव्यू कर रहे हैं। ये पैच पैनल है और ये आप इसको प्रॉपर खोल रहे हैं, ठीक है। मेटल पैच पैनल है, 24 पोर्ट का पैच पैनल है। ये देखें, इसमें नंबरिंग तक आपको मेंशन है। देखिए 1 2 3 4 5 6, देन ऑनवर्ड्स 12, फिर आपका 18, देन 24 और ये आईनेट हमारा ब्रांड आप देख सकते हैं। और इसके पीछे जाएंगे तो इसके में हमारी केबल की टैगिंग हुई है। आपने सिर्फ इमेज देखनी है बैकग्राउंड का, उसको फिर आपने कॉर्निंग स्ट्रिप से यानी कि आपका जो होता है स्ट्रिपर होता है, यानी इसको डोगर जिसको कहते हैं, उससे आपने केबल पंच कर दी है। दैन उसके बाद ये हमारा आता है, ये केबल होल्डर है। केबल होल्डर ये होगा, बेसिकली हम इसको अभी लगा देंगे, देखेंगे। अगर आपने आपको केबल ढूंढना या अभी मैंने आपको केबल मिल गई, अब देखिए मैं इसको लगाऊंगा कि ठीक है। उसके बाद मैं इसके अंदर केबल लगा, इस पर इसको लॉक लगा दिया। तो इसका केबल जब हमारी पंच होगी, हम पंच से पहले बिफोर कह रहे हैं हम, क्योंकि हम पंच करेंगे तो निकालना मुश्किल हो जाएगा। तो ये जब पंच करेंगे और उसके पीछे हम उसको लॉक लगा देंगे, इससे केबल एक तो काम भी अच्छा होगा और दूसरा होगा, दूसरी इसकी खूबसूरती से। हमारे पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और गेट नोटिफिकेशन करते रहें।